अगर ये बर्पिंग आपको बहुत फ्रीक्वेंटली हो रही है, सो दिस इज अ रेड फ्लैग। क्या आपको बहुत ज्यादा बर्प्स आते हैं? अगर हाँ, दिस कैन बी एन अर्ली साइन ऑफ अल्सर्स। बर्प्स हमें सिर्फ फिजी ड्रिंक्स पीने से नहीं आते। बर्प्स हमें उन छोटे छोटे कारणों से आते हैं जिसको हम अवॉइड करते हैं, जैसे कि जल्दी जल्दी खाना खाना, एक्सट्रीमली स्पाइसी या फैटी फूड खाना, बहुत लेट नाइट खाना। इन सब चक्रों से हमारे स्टमक का एसिड बैक फ्लो करता है और उसी के कारण हमें बर्प्स आते हैं। अगर ये बर्पिंग आपको बहुत फ्रीक्वेंटली हो रही है, सो दिस इज अ रेड फ्लैग। इसका सॉल्यूशन बहुत सिंपल है। आप अपने खाने को टाइम लेके खाइए, च्यू योर फूड, अपना पोस्चर स्ट्रेट रखिए और लेट नाइट बिंजिंग अवॉइड करिए। बर्पिंग जैसी छोटी चीज बहुत बड़ी हो सकती है इफ इट इज निग्लेक्टेड। बी स्मार्ट।